आ रहा हूँ, नागर खाने से आ रहा हूँ। जब से है जाना तुम्हें तेरी ओर चलने लगे, हर सफर हर जगह हर कहीं बन गए मानते थे खुदा, और वहीं बन गए बन गए यहाँ होना वैसे अभी भी यहाँ पे उतना पानी नहीं है, इतना वहाँ था। हाँ वहाँ पे वो देसी दीपक जूते वाले के सामने स्कॉर्पियो के पहिए डूब गए थे पूरे। मैंने भी सो ही जाएगी भाई से ओ माय गॉड, क्या भैया देख रहे हो कितना नाला आधा डिवाइडर डूबा हुआ है। ढूंढते हो तुझे हम ढूंढते जिसे वो कमी बन गए तुम मेरे इश्क की सरज़मी बन गए, हंसी बन गए हाँ नमी बन गए तुम मेरे आसमां। इसका मतलब पानी सभी जगह खूब पड़ा है। सब जगह पड़ा है। कंटिन्यू 3 बजे से बारिश हो रही है भाई। सही है, 3 बजे से हो रही है, परफेक्ट है। तीनों गाड़ियाँ निकलेंगी तो वही आया तो अब इसी पे पानी डालते तो बुरा नहीं मानेगा। बोलिए लाल छड़ी मैदान खड़ी फिर भी कुछ नहीं करी। तो चाहिए भीगनी चाहिए, भीगनी चाहिए भागा होना चाहिए। ये मुझे वीडियो बना दो बस पानी की ना। अरे बहुत अच्छा बन रही है वीडियो पानी की, रिकॉर्डिंग हो रही है इसकी सॉन्ग्स की। ओ देख क्या कार डूबने लगी है कार। क्या बात है। माल आ